हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल का बटन जरूर दबाएं। नमस्कार, मैं हूं रूपेश कुमार और फिर से मैं लेकर आया हूं अपने YouTube चैनल SMP झारखंड। दोस्तों, आपने अभिषेक पांडे गोलू का नाम सुना है? नहीं? अरे कैसे नहीं सुना। भोजपुरी का उभरता हुआ गायक, जी हाँ, पवन सिंह को सुना आपने तो अभिषेक पांडे को भूलना बेवकूफ़ी होगी। जी कैसे? क्योंकि उन्हीं के लक्ष्य कदम पर चलते हुए आज उन्होंने एक ऐसा मुकाम पाया हुआ है संगीत की जगत में कि ये मुकाम पाने के लिए लोग तरसते हैं। तो आज मैं उनसे आपको रूबरू करवाऊंगा और रूबरू के तहत आपको मैं उनसे पूछूंगा कि भाई वो कहाँ से हैं, क्या हैं, कैसे बने, कैसे ही वो गायकी के लाइन में आए, किन से प्रेरणा मिली। और इस चीज़ को लेकर हम आए हुए हैं आपको हमारे एक शानदार जगह पर ही। लोकेशन तो हम नहीं बता पाएंगे क्योंकि इसके लिए मेरे को मौका नहीं मिला है, लेकिन तब भी कोई बात नहीं, मैं आपको रूबरू करवाता हूं हमारे चहीते गायक अभिषेक पांडे उर्फ गोलू जी से। गोलू जी नमस्कार। सबसे नमस्कार। सबसे पहले प्रणाम। हम अभिषेक पांडे गोलू आप सबके पैर छू के प्रणाम करत तानी। अभिषेक जी रहुआ हमरा के ई बताई जी कि ई गायकी के क्षेत्र कैसे चुननी रहुआ? जी बचपन से ही जब 8 साल के रही हम तो पढ़ाई में उतना मन ना लगे हमार। गाना देखी, पहले तो रेडियो चलता, रेडियो में गाना सुनी, यार बहुत अच्छा लगा था गावे हुए, यार हम भी गाई। तो वैसे धीरे धीरे बचपन से ही मतलब गाना सुनने लगनी जाए, गाना गावे लगनी जाए हमनी के। तो गावत गावत भैया के, पवन भैया के देख के कुछ सीखे के मिलल, हमनी के प्रेरणा मिलत रहे कि कौन गाना कैसे गावे के बा। तो देख देख के हमनी के गायकी में नहीं जा। तो रहुआ केहू से तालीम ले ले बानी या फिर केहू के अपन ऐसे ही एगो गुरु बना लेनी या फिर ए लाइन के अपने नहीं? आज तक लाइफ में 2 आदमी के गुरु मानले बानी हम। गायकी सीखे खातिर पवन भैया के और मेन गुरु हमार लोकेश मिश्रा जी बानी। लोकेश मिश्रा जी ऐसे हमारे गुरु बानी जे हम के अंधकार से खींच के प्रकाश में यहाँ के लिए गई नहीं। काहे कि बहुत सारा लोग हमरा के मिलल जे मतलब लूटे वाला मिलल, हमरा के बर्बाद करे वाला मिलल, लेकिन यही आज की दुनिया में एक मेरा भाई मिला, मेरा गुरु मिले जो मेरे को एक अच्छा मुकाम दिए, एक अच्छा रास्ता चुनने को दिए कि तो मेरे को वो आगे मतलब आगे बढ़े, हम वही रास्ता पकड़ के। अच्छा, तो रहुआ मतलब सबसे पहला जौन गाना रहे जी वो कौन गाना रहे और रहुआ कुछ गुनगुना के सुना सकता नहीं? तब जी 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 जरूर। सबसे पहले गाना भैया के वाइल रहे, पवन भैया के। वही गाना सुन के वही गाना हम गई नहीं पहला बार। गाना रहे कि अरे जाके परदेसवा में, जाके परदेसवा में भुला गईले राजा जी, अखिया के झुलुहा झूला गईले राजा जी। यही गाना सुने भैया का, तभी से हमको गायक बनने का इच्छा हो गया मन में मेरे को। और यही गाना सुन के हम गायकी के राह पे चल पड़े और आज आप लोगों के आशीर्वाद से, आप लोगों के प्यार से कुछ अच्छे खासे कर रहे हैं अपना। आगे का क्या प्लान कर रहे हैं? आगे किस तरह से आप अपनी इस गायकी को लाइन को ले जाना चाह रहे हैं? अभी क्रिक फाइटर करने के बाद एक हमारी फिल्म आ रही है, पवन भैया उसमें मेन लीड है, मैं भैया का छोटा भाई करूँगा। फिल्म का नाम है वारंट। उसके बाद सत्या 2 है, फिर सिंग इज किंग है, नो एंट्री, तमाम फिल्में भी लगी हुई है लाइन से पवन भैया के साथ में, सारी टोटल फिल्में हैं जी। तो अगर आपको अगर बोला जाए कि गायकी को छोड़ दिया जाए थोड़ी देर के लिए, तो क्या आप छोड़ सकते हैं उस चीज़ को? गायकी हमारे लिए ऐसी है जैसे दिया और बाती का संबंध जो है वो हमारे गायकी से है। तो जिस दिन गायकी छोड़े उस दिन हम मर जाएंगे। हमारा गायकी से वो ताल्लुक हो गया है जी। अभी भैया का एक गाना बहुत ही, अभी सोनपुर महोत्सव में गए थे हम, भैया साथी में लोग गए हुए थे, तो भैया का एक गाना है हर की करब इंतजार यार, हर की पिपरा के छाँव में
कहब इंतजार यार हर की पिपरा के छाँव में मिले खतिया जइहा मिले खतिया जइहा बलमुआ के गाँव में मिले खतिया जइहा। धन्यवाद जी बहुत। अभी आपने अभिषेक पांडे गोलू जी को सुना। सही बात है, सिंगिंग एक नशा है, एक जुनून है, और जो इसमें रमता है वो बाहर निकल नहीं पाता। तो आगे इनकी फ्यूचर बहुत अच्छी रहे, इस शुभकामना के साथ पूरी SMP झारखंड की तरफ से मैं रुपेश कुमार धन्यवाद देता हूं, और इनकी आगे की लाइफ के लिए भी शुभकामनाएं।